guys, what's up? आज मैं खेल रहा हूँ एंग्री बर्ड गेम। अब चलो गेम को स्टार्ट करते हैं। अंडा आठ वाओ ओ वाओ, ये देखो अंडा, ये तो इतना महंगा, बहुत ही महंगा, बहुत ही। गेम को स्टार्ट करते हैं, चलो। तो चलो, हमके पास इतना चार्ज है, तो चलो हम वीडियो बनते हैं। हम चलो ले लम। वो सॉरी गाइस, वो मुझे लागू कुछ बोल रहा था, वो हमको लक्ष्य को हराने का। चलो हम बॉस को हराएंगे, बॉस। बोल। अब चलो गेम स्टार्ट। ओ वाह, लेके चलना उसे, हम इसको लेके इसको, चलो इसको लेते हैं। तब चलो आगे के लिए। और आज मेरा भाई भी आया, ये देखो, ये बोल रहा था, मैं नहीं बोल रहा था। हाँ, मैं बोल रहा था। ओह, मेरा भी भाई खेल रहा था। इसके बाद मैं खेलूंगा, देखना। अरे भाई, और मैं बोलूँ तो चलो गाइस, लागू स्टार्ट करना है। चलो गेम स्टार्ट हो गया। बॉस बिल्कुल बॉल होता है। हाँ, चलो अब हम गेम को स्टार्ट कर लेते हैं। वाओ, हाँ मिल गए। बंदे ने 1 घंटे ये लेते, ये लेना होगा। ये यार चलो एक और ले लेते हैं। चलो नहीं लेते, एक और ले लेते हैं इधर। चलो बस इतना। यस काफी। ये गिफ्ट क्या है? ये ले। इसका पैदल मिला, ये वाला ले गया। वाह, थैंक यू। ये चलो, अरे इसका कुछ नहीं, इधर भी गेम को स्टार्ट करते हैं। तो रुको, हम वो ले लेते हैं। चलो एक काम करते हैं, गेम को स्टार्ट करें या वो ले तो दिमाग का दर्द। लेवल ग्रेड सबके लेवल ग्रेड हो चुके हैं। ये लेवल 3। यस बतख। हाँ, डक का क्या करूँगा मैं डुक्कू मारूंगा। चलो बॉस को अब हराते हैं। हाँ, खतरनाक लक्षण, खतरनाक राक्षस है, इसको हम खा देंगे। लेकर इधर से मारूंगा तो इधर से मारूंगा।
भी साथ गिर गए तो किधर मारूं इस हाँ पूरा उसका अब लास्ट जा पड़ा कुछ तो कर ले ये तो बात खेल है ये अबे आप ज्यादा पाटा ये दोनों ही बहुत पावरफुल लग रहे हैं इतने इतने बड़े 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 से चलो अटैक करते हैं इसको तो ब्यूटीफुल किया इसको तो अब मेरी बारी अब मेरा भाई ने ले लिया फोन अब वो ले तो देखो कितना खाना मारना बैठा इधर चुपचाप बैठ अरे छोड़ेंगे नहीं ये तो इसमें 16 लेवल ओ मेरे को ये मिलेगा वाओ ये इसका क्या करूँगा इसका मैं करूँगा ना इसका क्या करेंगे मैं करूँगा चलो स्टार्ट कर रहा हूँ ले देखना मैं भी काम नहीं आएगा मेरे को लग रहा है तो सब उस कार्ड का को लग रहा कुछ भी नहीं है तो ये क्या सिलेक्शन तो चैनल को सब्सक्राइब मिला तो और प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए चलो ये मैंने तो 2 महीने में खाना भी डाला अच्छा ये बेटा अब मैं इस फ्लावर में भी हेल्प करती हूँ 3 स्टार और मेरा एक सवाल है किस किस को किटकैट अच्छी लगती है वो मेरे को कमेंट मारो और मिला तुम्हें कमेंट मारो मेरे को कमेंट मारो और अपना नेम लिखो अपना नेम क्या है और उसका नाम क्या है और है ना मेरा बर्थडे 9/30 अभी कोई मेरा भाई को नहीं आता वो फिल्म बोलता ये तो लेगा ये तो डरेगा झटपट इधर से जाएगा ये ज्यादा फिर जाएगा इधर जूम एक काम करता हूँ उधर जा ये लो वाओ ये तो गेम खेल रहे ये गया मजा आ रहा फन हो गया अब मेरी बारी तो चलो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ अब खड़ी लेवल तलती खड़ी और लाखों की बारी और मैं इस राक्षस को हलाऊंगा देखा चलो गेम को स्टार्ट कर लेते मैं तो इस दोनों को लूंगा दोनों ले लिया हमको चार लेना है तब बटक ले
ये तो मरा मरा, ये भी मरा। मैं तो कुछ में लूज करना पड़ा, देखा? मैं ये ना झटपट मैं लूज करूँगा, या झटपट। ये लो, वो तो नीचे बैठ गया। अब ज़्यादा पाट डालेगा ना है, बस ज़्यादा पाट। ये अब मेरी जान और दूसरी मेरी जान। वो दूसरा गेम लग गया, वो दूसरा गेम स्टार्ट हो गया था। सॉरी गाइस, अब मेरी बात लाइए। हम बॉस को हरा के दूसरे पार्ट में वो लेवल चलेंगे, ठीक है? तो और उधर ही एंड करेंगे, ठीक है? राक्षस को हरा के, राक्षस को हरा लेंगे, फिर है ना एंड कर देंगे, समझ गए? और हम घर पे जाके हम वीडियो बनाएंगे। अभी हम बाहर है यार, थोड़ी देर बाहर नहीं, घर में ही मजाक कर रहा हूँ। मैं तो मजाक कर रहा हूँ। उधर TNT लिखा है ना, मैं ये सब ले लो, ये लो। तो ये अब माय टर्न। चलो गाइस, अब मैं राक्षस को हरा डालता हूँ। चलो तो गाइस, मैं इसको राक्षस को हरा देता हूँ। वाह, मैं तो ले इसको लूंगा। राक्षस के बच्चे ज़्यादा पास तो मर गया। वो लग रहा है किंग है, वो पेक्का किंग है लग रहा है। क्या खाली गाड़ी मैं तो 2 मिनट में तो चलो गाइस, आज के लिए इतना ही काफी है। मैंने चैनल को ऑन कर देना, सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।